हेलो यूट्यूब, क्या हाल है सब दोस्तों का। ठीक है दोस्तों, मैं आज आपको बताने लगा 7H का मेन बोर्ड कैसे चेंज करते हैं। ये कस्टमर हमें मोबाइल दे के गया है। दोनों इसके सॉफ्टवेयर का प्रॉब्लम है, लेकिन कस्टमर का ये है मोबाइल टूट गया है और कहता है कि इसका बोर्ड आप इसमें चेंज कर दें, और इसमें उसका इंपोर्टेड डाटा है, इस वजह से वो कह रहा है। इसको भी वैसे सॉफ्टवेयर करेंगे ठीक हो जाता है। और अब हम क्या करेंगे, हम इसको बोर्ड को इसके अंदर चेंज कर देंगे। सबसे पहले आप चेक करें कि क्या वाकई मॉडल सेम है। अगर मॉडल सेम हो तो फिर आप जो है ना चेंज कर लें। इसका है SMG925S। हाँ, ये है 35। ये दोनों ही डिफरेंट हैं मॉडल, लेकिन फिर भी हम इनको चेक करेंगे। इनके अंदर बोर्ड की सेटिंग शायद एक जैसी हो, इसलिए हम दोनों को खोलना पड़ेगा। दोनों को खोलने के लिए आपको गर्म हीट देनी पड़ेगी दोनों तरफ से, इधर से भी, और इसको भी। ये दोनों खुल जाएंगे। मैं आपको दिखाता हूँ आप कैसे करते हैं। देखिए, इसकी मदद से आपको हीट करेंगे और इसको ओपन कर लेंगे इस तरह से, और इसी हीट से ये खुल जाएगा और आप इसको गर्म हवा दे दिया। अब ये देखें, हल्का खुलता जाएगा। ये खुल गया है। अब हम इसको खोलेंगे गर्म हवा लगा के। मैंने ये दोनों खोली हैं। देखें, अंदर इनका मॉडल नंबर एक ही है, बाहर मॉडल नंबर डिफरेंट था, लेकिन अंदर सेम है। अब इसके मैं सारे पेज खोलूँगा, इसके भी और इसके भी, और उसके बाद मैं दोनों बोर्ड आपस में चेंज कर दूँगा। बहुत ही इजी है, इतना मुश्किल नहीं है। ये देखें, इस तरह इसके सारे मेल खोलते जाएं। मेल खोल के एक साइड पर रखना। इसके साइज़ बिल्कुल सेम है, साइज़ में कोई फ़र्क नहीं। जहाँ से भी खोलें दूसरी जगह लगाने कोई टेंशन नहीं है। सारे ने लीजिए, मैंने खोल लिए हैं सब। अपनी तवज्जो से आप देखें एक दफ़ा, कहीं कोई नेल रह ना जाए। ठीक है, देख लें कोई नेल नहीं रह गया। उसके बाद आपको ये आराम से, ये इसका वायरलेस स्टैंड है, इसको उठाना है। इधर से ये ब्लैक वाले को, पहले ये ऊपर वाले को उठा लें। ठीक है, इसको उठाएं, आप निकाल लें। ये निकल गया, ये देखें। फिर आप इसको उठा लें, ये उठ जाएगा बड़े प्यार से।
ये लीजिए। फिर इसका ये ब्लैक वाला नीचे वाला उठा लें। ये उठा लें, इधर से चिपका हुआ है, इसको इसके साथ ही उतार लें। लीजिए, ये उतार लिया। दूसरे को भी इसी तरह उतार लें। ये देखें, दोनों को मैंने अलहदा कर लिया। आराम से आप इसके ये टच वगैरह जो है ना वो अलहदा कर लें। ये इसका वॉल्यूम बटन है, ये इसका कैमरे का, स्पीकर का, बैटरी का, ये इधर इसके कैमरे का, इसके ये टच का, स्क्रीन का, और ये एंटीना दो इनको, इस एंटीने को इसको आप उतार लें। एक ये नीचे लगा हुआ है, ये भी आपको इजी उतर जाएगा। उसके बाद आप इसको उठाएं बहुत एहतियात के साथ, इस तरह से, इस तरफ से उठाते जाएं, इतना करते जाएं, और थोड़ा सा अपनी तरफ इसको हिलाएं और ये बाहर आ जाएगा डिस्प्ले। इसका इसमें मैं भूल गया था, मेमोरी कार्ड वगैरह इसी में था। चलो ये बात नहीं। लीजिए, ये बोर्ड चेंज हो गया, अलहदा कर लिया। अब दूसरे बोर्ड को मैं उतारता हूँ इसी तरह से ही। लीजिए, मैंने बोर्ड निकाल लिया है। बोर्ड इसमें लगा दूँगा वो वाला, इसको बड़े एहतियात के साथ जो जो इनको ऊपर करके दोनों को इस तरह से, इसको इस तरह ऊपर काट लें, ठीक है, और इसको इस तरह से ऊपर काट लें। आपके बोर्ड का आस्ता आस्ता जब बिठाते जाएंगे आप इनको साइड से निकालते जाएं ताकि आपके बोर्ड के नीचे ना ये आए। देखें, इधर से भी आप इस तरह कर लें। ये लीजिए, ये आपका इधर आराम से नीचे वाला बैठ गया है। इसको बिठाएं, इसके एंटीनों को बिठाएं, इस तरह सबको बिठाते जाएं बारी बारी। इसका ये पावर बटन, स्क्रीन, ये वॉल्यूम अप डाउन बटन, ये स्पीकर और कैमरे का ना सेंसर और स्पीकर है इधर, सही है। और ये कैमरा, बैटरी का सबसे आखिर पे लगाएं। आप जब सब मुकम्मल कर लें तब आखिर पे बैटरी का लगाएं। हाँ जी, ये मैंने लगा लिया। अब इसकी पावर ऑन करके चेक करते हैं। इस तरह बोर्ड चेंज कर लेते हैं। इतना मुश्किल नहीं कोई भी काम होता, आपको सिर्फ करना तरीके से है। देख लें, इसका बोर्ड चेंज है, यहाँ भी हो गया। इसका कस्टमर का कोड लगा हुआ है, उसको मैं नहीं दिया कोड, इसलिए ये ऐसे ही है। बाद में से वो आएगा तो इसको ओपन कर लेगा। मेरी वीडियो देखेगा, शुक्रिया। मेरी वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी करें।